स्वागत है आपका फिर से हमारे एक नई ब्लॉग वीडियो में। आज मैं बनवा रहा हूँ अपने ट्रैक्टर के लिए स्पीकर की पेटी। सबसे पहले लकड़ी को कट करके उसमें फेविकॉल लगाई। उसके बाद पेटी के ऊपर स्पीकर रखकर उसकी नाप ली गई, क्योंकि इसी हिसाब से कटिंग की जाएगी। मिस्त्री नाप ले रहा है, तब तक आप वीडियो को लाइक एंड चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। नाप लेने के बाद इसमें किए गए ड्रिल मशीन से हॉल, क्योंकि इसे आरी से काटा जाएगा। मिस्त्री जी के पास काटने के लिए ग्राइंडर नहीं है, मिस्त्री जी इसे काट रहे हैं। अगर आपको ये वीडियो पसंद आई है, चैनल को सब्सक्राइब एंड वीडियो को लाइक करें। मिस्त्री ने धीरे धीरे 4 हॉल काट दिए। अब की जा रही है स्पीकर की पेटी की सफाई ग्राइंडर से, जो इससे फिनिशिंग देगी और देखने में अच्छी लगेगी। पेटी का फाइनल लुक देखने के लिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।